हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं आज आपके लिए खांसी और कफ का एक रामबाण इलाज लेकर आई हूँ, जो है एक घरेलू उपाय। देखिए, सर्दी के मौसम में खांसी तो हम सभी को ही रहती है, चाहे बच्चे हों चाहे बुज़ुर्ग हों। तो इसके लिए घरेलू उपाय ही बेस्ट रहता है, जो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो चलो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैंने कुछ लिए हैं लौंग, जो मैंने 10 लौंग लिए हैं और 10 ही काली मिर्च लिए हैं। और ये मैंने लिया है अदरक का पेस्ट, इसको मैंने कद्दूकस कर लिया था और अब इसको हम छान लेंगे। देखिए, छान लीजिए। आप अदरक की जगह हल्दी का यूज़ भी कर सकते हैं। मैंने हल्दी का यूज़ नहीं किया, मैंने अदरक का यूज़ किया है। हल्दी देखिए, कई बार क्या होता है कि जो हम मार्केट से पिसी पिसाई लेकर आते हैं तो उसमें मिलावट होती है। तो इसलिए आप क्या करें, अगर हल्दी का यूज़ करते हैं तो आप हल्दी घर पर ही पीसें, जिससे क्या होगा कि ज़्यादा असर होगा। ये देखिए, अब मैंने अदरक का रस निकाल लिया है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब, शेयर और लाइक ज़रूर करें। अब दूसरी तरफ मैंने एक तवा रखा है। तवे पर हम क्या करेंगे, जो हमने लौंग और काली मिर्च ली थी वो थोड़ी देर के लिए भून देंगे। देखिए, हम थोड़ी देर के लिए भून देंगे इसको। देखिए, एक अच्छी सी महक आनी शुरू हो गई है इसमें। अच्छे से भून लीजिए। खांसी में देखिए, जो घरेलू उपाय हैं बहुत ही असरदार होते हैं। तो इसलिए हम क्या होता है, ये सब सामान हमारे किचन में ही पड़ा होता है और इसका यूज़ हम कर सकते हैं। तो अब देखिए, अच्छी सी खुशबू आने के बाद हम इसको कटोरी में निकाल लेंगे। कटोरी में निकाल लीजिए इसको। ये निकाल लिए। अब हम क्या करेंगे, हमने एक बेलन लिया और इसी कटोरी में इसको दरदरा सा पीस लेंगे। बिल्कुल बारीक नहीं करना, दरदरा सा इसको पीस लेंगे ताकि खाया भी आसानी से जा सके। घरेलू उपाय बहुत ही बेस्ट होते हैं इन चीज़ों के लिए, और ये जो हम आज बता रहे हैं ये बहुत ही असरदार है। देखिए, हमने दरदरा सा इसको पीस लेना है। पीस लीजिए इसको दरदरा सा। अब देखिए कितना अच्छा पिस गया है ये देखिए, एकदम दानेदार सा। बिल्कुल बारीक नहीं करना, पाउडर फॉर्म नहीं बनानी है, क्योंकि पाउडर फॉर्म लेने में थोड़ा सा मुश्किल होता है। अब जो हमने अदरक का रस निकाला था उसको क्या करेंगे, इसमें मिक्स कर देंगे अच्छे से। अच्छे से देखिए, इसको मिक्स कर दीजिए, अच्छे से हिला लीजिए ताकि इसमें ये मिक्स हो जाए। ये मिक्स हो गया। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें शहद ऐड करेंगे। शहद देखिए, बच्चे भी ले सकते हैं, बुजुर्ग भी ले सकते हैं, सब ले सकते हैं। पर कई क्या होते हैं कि बीच में डायबिटीज़ पेशेंट हो सकते हैं, तो डायबिटीज़ पेशेंट शहद ना लेकर इसमें क्या आता है हमारा मार्केट से सेंधा नमक आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। और मैं अब आपको इसकी डोज़ बताऊंगी कि छोटे बच्चे को कितना देना है और बड़े कितना ले सकते हैं। अब जो 10 साल से नीचे हैं, अब जो 1 साल का बच्चा है उसको आप ये पेस्ट नहीं देंगे, आप उनको सेंधा नमक के साथ शहद में मिक्स करके देंगे, उसी से ही वो खांसी ठीक हो जाएगी। और जो 10 साल से ऊपर हैं उनके लिए देखिए, मैंने क्वांटिटी बताई है, इतना चम्मच लेना है आप। और ये बिल्कुल बनकर रेडी है। आपको ये कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।